नमस्कार दोस्तों यह है होम थिएटर। तो इसमें कमी यह है कि इसमें सिर्फ बेस में आवाज़ आ रही है और जो छोटे स्पीकर है उसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसको कैसे रिपेयर करेंगे? देखिए छोटे स्पीकर हैं, इसमें आवाज़ नहीं आ रही है, और बेस का ये देखिए स्पीकर है, इसमें आवाज़ है वो आ रही है। तो आज इसी को रिपेयर करने वाले हैं। देखिए स्विच भी सही तरीके से लगे हुए हैं, फिर भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो सबसे पहले इसका ढक्कन खोल लेते हैं। देखिए ढक्कन के पेंच हैं वो खोल लिए हैं। देखिए इस तरह का इसका सर्किट होता है। इसमें देखिए 3 आईसी लगी हुई हैं 20-30। तो इसमें देखिए जो ये रेजिस्टेंस लगी हुई है वो जल गई हैं। तो इसको जूम करके दिखाते हैं। देखिए रेजिस्टेंस हैं वो बिल्कुल जल गई हैं, इसीलिए स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है। या फिर कोई स्पीकर शॉर्ट हो जाता है, वो लगा देते हैं, तो इसलिए भी रेजिस्टेंस है वो जल जाती हैं। तो आपको क्या करना है, या तो इसमें रेजिस्टेंस दूसरी लगा देना है। 2.2 ओम की इसमें 4 रेजिस्टेंस लगी हुई हैं हाफ वाट की। तो ये टाँका हटाकर यहाँ पर रख देना है। अगर नहीं रेजिस्टेंस लगाना है तो ये 2 टाँके लगे हुए हैं, दोनों स्पीकर के हैं, वो स्पीकर टाँके यहाँ से हटा करके यहाँ पे लगा देना है। इस तरह से दोनों स्पीकर के लगा देना है। तो दोनों स्पीकर हैं वो डायरेक्ट हो गए हैं। पहले रेजिस्टेंस थी उसकी सीरीज में थे। तो चलिए इसको एक बार फिर से चेक कर लेते हैं कि इसमें आईसी में तो प्रॉब्लम नहीं है या फिर केवल रेजिस्टेंस ही ख़राब थी। तो चलिए इसको बिजली से फिर कनेक्ट कर देते हैं। देखिए स्पीकर हैं वो सरसराने लगे हैं, मतलब ये सही हो गए हैं। तो कभी कभी क्या है कि इसमें मालूम पड़ता है आईसी ख़राब है, लेकिन इसमें आईसी ख़राब नहीं थी, इसमें केवल रेजिस्टेंस जली हुई थी। तो इस तरह से आप अपने घर पर इसको खोल कर देख सकते हैं। क्या पता इसमें रेजिस्टेंस भी जली हुई निकले, तो आप इसको घर पर भी ठीक कर सकते हैं। तो चलिए अब इसमें मेमोरी लगाकर इसको चेक करके फिर से एक बार दिखाते हैं। तो इसमें मेमोरी लगा दी है। देखिए ये बजने लगा है। देखिए इसमें सॉन्ग है वो बजने लगा है। तो इस तरह से आप अपने घर पर रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को एक लाइक ज़रूर करना।